आपकी भी वॉशिंग मशीन आवाज़ कर रही है या उसकी स्पीड स्लो है? तो सबसे पहले हम इसका ढक्कन निकालेंगे। फिर नीचे स्पिनर दिख रहा है गोल कलर का, इसे खोल लेंगे। एक कुछ इस प्रकार खोलेंगे इसे, इसको हटा देंगे। अब एक स्क्रू होगा इसमें सेंटर से, तो इस स्क्रू को निकाल लेंगे। दो स्क्रू भी निकल आया। अब इसको टाइट पकड़ के ऊपर की तरफ खींचेंगे और ये निकल आएगा। देखिए आप, ये वेस्टेज लगा हुआ है इस पे सारा। ये सब कुछ साफ करना पड़ेगा हमें।